हेलो गाइस, बासी तो हम सभी लेते हैं, लेकिन क्या हो अगर हम इसे सप्रेस करके रखें यानी रोक के रखें। हालांकि ऐसा करना नहीं चाहिए क्योंकि ये हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है और साइंटिस्ट रिकमेंड करते हैं कि दिन में 20 बार बासी लेनी चाहिए। जिनको नहीं पता, बासी हमारे ब्रेन में ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज़ कर देती है। एक्चुअली जब भी इंसान ज़्यादा बिजी होता है तो वो अच्छे से ऑक्सीजन इनहेल नहीं कर पाता, जिसके कारण उसकी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल की कमी हो जाती है। तो लॉन्ग ब्रीथ लेने से यानी कि बासी लेने से ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल हो जाता है, जिससे ब्रेन भी कूल रहता है और बॉडी भी हेल्थी रहती है। लेकिन क्या हो अगर हम इसे रोक के रखें? चलिए जानते हैं। बासी को रोकने से हमारी बॉडी को कोई डैमेज तो नहीं होगा, लेकिन इससे हमें बहुत डिस्कम्फर्ट महसूस होगा और ये तब तक रहेगा जब तक हम एक अच्छी बासी नहीं ले लेते। तो दोस्तों, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करो। कीप सपोर्टिंग।